हे गाइस, वेलकम टू न्यू ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। और अभी मेरे पास में कीबोर्ड आया है वो कि एकदम फ्री में, तो उसकी अनबॉक्सिंग करना है सबसे पहले। और आप लोग को भी दिखाता हूँ कीबोर्ड कैसा है, कॉस्मिक पाइट का है। और अगर आप लोग को भी जानना है कि कीबोर्ड फ्री में मेरे को कैसे मिला, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखना, अनबॉक्सिंग पूरा देखो। और अगर ये वाला वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबाना मत भूलना। चलो आप लोग को दिखाता हूँ अनबॉक्सिंग करके कीबोर्ड को। गेमिंग कीबोर्ड है, अच्छा है, बहुत मस्त है। ठीक है, आप लोग व्लॉग में बने रहो, आप लोग को दिखाता हूँ। नीचे पे कीबोर्ड रखा हुआ है, ये देखो, ये रहा कीबोर्ड अपना, ये रहा चाकू। तो फटाफट अब इसको अनबॉक्सिंग करते हैं अपन लोग। ठीक है, कैमरे को ऐसे कर लेते हैं। तो गाइस चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। चाकू भी है अपने पास में। तो सबसे पहले ये टेप को काटते हैं फटाफट। तो गाइस चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं फटाफट। सबसे पहले टेप से इसको काटते हैं। बच गया, हाथ कट जाता। लेट्स गो। ये रहा अपना कुछ कीबोर्ड। आई थिंक ये वही वाला कीबोर्ड है, देखो ऐसा लग रहा है। ओके, पूरा नया दिया अंदर से। ठीक है, ये रहा कीबोर्ड। देखो आप लोग को भी दिखाता हूँ। इसके अंदर में अपन को मिल जाता है बिल, और ये मैनुअल है इसका कीबोर्ड का। नॉर्मल से कोई काम करने को फिर तो मेन जो है अपना कीबोर्ड है। ये रहा कीबोर्ड। तो गाइस कुछ ऐसा है नया वाला कीबोर्ड। साउंड तो इसका ठीक है, ब्लू स्विचेस है। ठीक है, चलो अब इसको मैं पीसी में लगा के देखता हूँ और काम करता है कि नहीं करता। ठीक है, तो सबसे पहले गाइस पुराने वाले कीबोर्ड को निकाल लेते हैं। चलो इधर से और लगा लेते हैं। ओके, हाँ काम करने लगा। तो आप लोग को भी दिखाता हूँ। ये रहा कुछ कीबोर्ड ऐसा है। ओके, डिवाइस इज रेडी। ओके, आ गया। इसका कलर चेंज करके देखते हैं। कुछ ऐसा है कीबोर्ड। और इसमें अब टाइप करके भी तो देखना पड़ेगा ना, काम कर भी रहा है कि नहीं कर रहा। DSA ओके, सब चीज़ काम कर रहा है। तो गाइस आप लोग थोड़ा प्यारा सा इसका स्लो मोशन शॉट्स देखो, एक दो तो। ठीक है, तो गाइस जैसे कि आप सभी ने अनबॉक्सिंग देखा भी कीबोर्ड का। ये गेमिंग कीबोर्ड है कॉस्मिक बाइट का। अगर आपको भी अगर ये लेना है तो ले सकते हैं। वैसे ये फ्री में नहीं मिला है,
इसके मेरा जो पुराना कीबोर्ड था कॉस्मिक वाइट का, उसमें 1 साल की वारंटी थी। तो मैंने उसका कुछ स्विचेस काम नहीं कर रही थी, जिसकी वजह से मैंने उसको ना रिपेयर के लिए भेजा था। मगर उन लोग ने, अगर ज़्यादा लेट हो गया था 15 दिन से ज़्यादा, तो उन लोगों ने पूरा नया ही कीबोर्ड भेजा है। देखा जाए तो मेरे लिए तो फ्री है, मगर ये आपको अगर लेना है तो अराउंड 15 से 1700 तक के आपको मिल जाएगा ऑफ़र में। नॉर्मली तो इसका प्राइस 2300 है, 2400 है। तो अगर गाइज़ आप सभी को ये वाला वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे को लाइक ज़रूर कर देना, सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना मत भूलना। और अपन 6000 सब्सक्राइबर के बहुत करीब है, तो फटाफट 6000 सब्सक्राइबर कंप्लीट कर दो। और बाय बाय, फिर मिलते हैं एक और नए ब्लॉग में। जब तक बाय।